बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में अज़ीज़ वेदर न्यूज़ से। सबसे पहले मौसम की ताज़ा सूरत-ए-हाल के हवाले से बात करते हैं। इस वक्त शदीद गरज चमक के तूफ़ान मशरक़ी पंजाब को मुतासिर कर रहे हैं, जिससे वहाँ पर तेज़ आंधी गरज चमक के साथ कहीं तेज़ तो कहीं पर हल्की बारिश का सिलसिला जारी है। ताहम गुज़श्ता रात शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, जुनूब और बालाई सिंध में वक्फ़े से तेज़ हवाओं आंधी के साथ बहुत अच्छी बारिश हुई, जिसकी हमने कल गुज़श्ता रोज़ हमने पेशन गोई की थी कि घोटकी, सखर, पनुआ किल और सिद्दीक़ाबाद, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पेशगोई बिल्कुल दुरुस्त रही। इन इलाकों में रात को बारिश हुई और लाड़काना में धूल भरी आंधी भी हुई। जबकि आज की बात करें तो इंशाल्लाह आज सोमवार के दिन मुल्क के ज़्यादातर हिस्सों में मौसम साफ़ और शदीद गर्म रहने का इम्कान, खुसूसन सिंध के बेशतर इलाकों और बलूचिस्तान में आज भी शदीद गर्मी पड़ेगी, जहां पर दर्जा हरारत 48 सेंटीग्रेड से तक जा सकता है। अब बात करते हैं मौसमियात ने आज फिर मुल्क के किन किन शहरों में बारिश की पेशगोई कर दी, इस रिपोर्ट पर एक नज़र रखते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक मगरबी हवाओं का बारिश बरसाने वाला नया सिलसिला इस वक्त मुल्क के बालाई शुमाली इलाकों पर मौजूद है और साथ खलीज बंगाल से परी मानसून की हवाएं सपोर्ट कर रही हैं, जबकि बहरिया अरब से भारी नमी आलूदा हवाएं भी मेलाब का सबब बन रही हैं, जिसके बाद आज भी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। मुख्तलिफ इलाकों में ताकत और इंतहाई गरज चमक वाले बादल बनेंगे, जिन बादलों की शिद्दत में इजाफा होगा। फिर इसके बाद इंशाअल्लाह मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश मुतवक्किया है और कहीं पर ज़्यादाबारी भी हो सकती है, जबकि ख़तरनाक मौसमी हालात भी पेश आ सकते हैं। इस दौरान आज दिन और रात के दौरान बारिशों का सिलसिला मज़ीद बालाई वस्ती शुमाल मशरक़ी पंजाब पर असरानंदाज होगा। आज गरज चमक के साथ तेज़ आंधी, मूसलाधार बारिश का इम्कान, नशेब इलाके ज़ेर आब आने का भी इम्कान है, जिनमें पिंडी, इस्लामाबाद, अटक, चेकवाल, मियांवाली, सरगोदा, फैसलाबाद, लाहौर, गुजरांवाला, डिस्का, सियालकोट, मुरीद के, कसूर, साहेवाल और गिरदानवाह में गरज चमक के साथ बारिश और तेज़ आंधी का इम्कान है। आंधी की रफ्तार 100 से 110 किलोमीटर तक हो सकती है। इसके अलावा खानेवाल, वहाड़ी, बहावलपुर, झंग और गिरदानवाह में भी गरज चमक के साथ तेज़ आंधी के साथ बारिश के इम्कान है। आज शदीद थंडरस्टॉर्म बनने की तवक्को की जा रही है। इसके अलावा कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर, कोहाट, मर्दान, एबटाबाद, हरीपुर, हंगो, हरपुर, मानसरा, चारसदा, बन्नू, डेरा इस्माइल खान और गिरदानवाह में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश आंधी का इम्कान है, जबकि शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान और बालाई मगरबी सिंध में भी गरज चमक वाले ताकत और बादल बनेंगे, जिनसे चंद मकामात पर तेज़ आंधी, गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अज़ीज़ वेदर न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, ताकि हम जो भी अपडेट करें तो आप तक वो नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह हमने जैसे पेशन गोई की थी, पंजाब में कल बारिश हुई, कहीं तेज़ ज़्यादाबारी हुई, कहीं मूसलाधार बारिश हुई, और जिस तरह हमने बालाई सिंध की पेशन गोई की थी तो अल्हम्दुलिल्लाह रात को बालाई सिंध में भी अच्छी बारिश हुई। ओके, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। खुदा हाफिज़।